भाई धरती की बारिश तो आपने देखी होगी। ये तो ज़ाहिर सी बात है, पानी की बारिश होती है अपने यहाँ तो। और क्या आपको पता है, अपने सोलर सिस्टम में एक ऐसा ग्रह भी है जिसके ऊपर डायमंड्स की बारिश होती है। वो बताने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वीनस नाम के ग्रह पर सल्फ्यूरिक एसिड की बारिश होती है, टाइटन के ग्रह पर मीथेन की बारिश होती है, और कुछ ग्रह तो ऐसे भी हैं जिनके ऊपर कांच यानी कि ग्लास की बारिश होती है। किसी किसी पे लिक्विड आयरन की बारिश होती है। तो जैसा कि मैं बोल रहा था, एक ग्रह ऐसा भी है जिसके ऊपर डायमंड्स की बारिश होती है, और उस ग्रह का नाम और कोई नहीं, नेपच्यून है। हाँ, नेपच्यून के ऊपर डायमंड्स की बारिश होती है। ए गोटिया, नेपच्यून जाने की फ्लाइट बुक करा दे रे गोटिया।